किस चीज का लॉकडाउन लगा रहे हैं ये लोग? अनाज की दुकान बंद है, फिर भी आरटीओ बॉर्डर चालू है। सब्जी तरकारी की दुकान बंद है, फिर भी टोल टैक्स पूरे चालू है। गाड़ियां तो हमारी चालू है, लेकिन ढाबे पूरे बंद है। अरे तुम तक अनाज पहुंचाने वाले ड्राइवर आज रोड पर भूखे मर रहे।